स्वागत है हमारे अपने चैनल खाना पीना और मज्जा में। आज हम बनाने वाले लौकी का हलवा। तो हमने लिया है लौकी, दूध, मावा, मिक्स ड्राई फ्रूट्स और शुगर। हमें पहले लौकी को पील कर लेना है। हमें इसे पील करने के बाद इसके पीसेस कट करने और इसे कद्दूकस करना है। हमें लौकी के अंदर के बीज नहीं लेने हैं, तो आप ही लौकी सिलेक्ट कीजिएगा कि जिसके अंदर बीज ना हो। अगर हो भी तो काफी छोटे छोटे हो, और अगर आपने बड़ा लौकी लिया होगा तो उसके अंदर के बीज आपको निकाल देने। मैंने ये लौकी कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसे पैन में ऐड करेंगे और अभी इसे 1 कप दूध के साथ पका लेंगे। इसमें भी दूध डाल दिया और अब हम इसे पकाना है। अब हम इसे 2-3 मिनट के लिए ढक के पका लेंगे। तब तक हम दूसरे पैन में मावा गरम कर लेते हैं। हमें इसे 1-8 मिनट के लिए ही गरम कर लेना है। ये हमारा लौकी का मिक्सचर भी देखते हैं। ये देखो अभी हमारा लौकी पकने लगा है, तो हमें इसे बार बार चलाते रहना है। जब हमारा लौकी पक जाए तो अब हम इसमें 1 चम्मच घी डालेंगे। ध्यान रखिएगा 1 ही चम्मच डालिएगा, नहीं तो फिर खाते समय सिर्फ घी का स्वाद आएगा। तो हमें 1 ही चम्मच घी डालना है। अब हम इसमें डालेंगे चीनी। चीनी आप अपने मात्रा के अनुसार डालिए, आपको जितना मीठा खाना है। अगर आप चीनी की जगह गुड़ भी डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। मैंने इसमें 5 से 6 चम्मच चीनी डाली है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखो हमारा हलवा भी काफ़ी रेडी हो चुका है। तब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। आपने देखा था पहले हमारे हलवे में काफ़ी पानी छूट चुका था, तो हमें इसे ऐसे ही फ्राई करते हुए उसका पानी सुखाना है। और जब ये पानी सूख जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे मावा, जो हमने पहले ही रोस्ट कर लिया है। तब हम इसे अपने हलवे में मिक्स कर लेते हैं। अब बिना मावा का भी हलवा बना सकते हैं, लेकिन मावा डालने से हलवे का टेस्ट और ज़्यादा खुल के आता है। अब मावा डालने के बाद हमें और इसे 1 से 2 मिनट के लिए ढक के पका लेंगे। ये देखो अभी हमारा हलवा रेडी हो चुका है। मावा अच्छे से मिक्स हो चुका है हलवे में, तो ये रेडी हो चुका है। तभी मैं आपको इसे सर्व कर दूँगी। सर्व करने से पहले इसमें जाएगी इलायची पाउडर। रेडी हो चुका है। गरम गरम हलवा खाने के लिए तैयार। तो फ्रेंड्स, आपको ये हमारी रेसिपी कैसी लगी आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और ऐसे ही अच्छे और नई रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सो एंजॉय योर हलवा फ्रेंड्स। थैंक यू फॉर वॉचिंग।